Good morning, student. Today I am going to start second chapter of chemistry, that is acids, base and salt. In this chapter we will study the indicator, acids, properties of acids, bases and salt and their uses. So first of all we have to know what is an indicator. Indicator is a dye which changes its color when it put into an acid or base. So the definition of indicator is: indicator is a dye which changes its color when it put into an acid or base. इंडिकेटर क्या है? तो एक डाई है जो कि अपना कलर चेंज करता है जब उसको हम एसिड और बेस में देते हैं. ओके और इंडिकेटर्स के टाइप्स कितने होते हैं, दैट्स वी हैव टू नो. इंडिकेटर्स, वन ऑफ देम इज नेचुरल इंडिकेटर, सिंथेटिक इंडिकेटर एंड ओल्फैक्टरी indicators. First of all we have to know what is natural indicator. The indicator which we get from the nature, either from the plant or from the animal source, that indicator is known as natural indicator, and its popular example is litmus. And second is synthetic indicator. It is an indicator which is made by human beings, that's why it is known as synthetic indicators. And popular example is phenolphthalein and methyl orange. And olfactory indicators are those indicators which changes its smell when it put into an acid or base, that's why this is known as olfactory indicators. And its example is onion extract or vanilla. So the example of natural is what? Litmus. Synthetic, phenolphthalein. And olfactory, onion extract. Methyl orange is also example of synthetic indicators. Okay. Now we will study the acid. Okay. Now we have to know what is acid. Acid is a substance which have sour in taste, or which have sour taste and turns blue litmus to red. So acid, it is a substance which have sour taste and turn blue litmus to red, and on the basis of occurrence, acids are of two types. One of them is mineral acid and other is organic acid. The acid
which we get from plants or animals are called organic acid. The acid which we get from mineral are called mineral. For example, HCl, hydrochloric acid, H2SO4, sulfuric acid, it is. Okay? And there is other types of acid, that is strong or weak acid on the basis of their power. So the acid which gets completely ionized is known as strong acid, and the acid which does not get completely ionized, that is known as weak acid. So generally all the organic acids are weak acid and all mineral acids generally strong acid. Okay, now we have to know what is concentrated and dilute acid. First of all, we have to know what is concentrated acid. So the answer, the acid which contain minimum possible amount of water is called concentrated acid. And what is diluted acid? The acid which contain much more water in it is called dilute acid. Okay, so ऐसे एसिड जिसमें पानी की मात्रा जितना कम हो सके यदि हो, तो उस एसिड को हम कंसेंट्रेटेड एसिड बोलते हैं, और जिस एसिड में पानी की मात्रा बहुत ज्यादा हो उस एसिड को हम लोग डाइल्यूटेड एसिड बोलते हैं. ओके, अब है क्या कि हम कंसेंट्रेटेड को डाइल्यूटेड बना सकते हैं या नहीं? ऑफ कोर्स बना सकते हैं. कैसे? तो हम लोगों को इसके लिए एक प्रोसेस होगा. कैसे? तो धीरे धीरे करके यदि हम वाटर में कंसेंट्रेटेड एसिड को मिलाते हैं ड्रॉप बाय ड्रॉप ग्रेजुअली, देन इट गेट्स कन्वर्टेड इनटू डाइल्यूट एसिड. सो द प्रोसेस ऑफ डाइल्यूशन इज व्हाट? Dilution of concentrated acid is always done by adding acid to the water gradually by
What is the process? Dilution of concentrated acid is always done by adding acid to the water, drop by drop. अब क्वेश्चन उठता है कि हम एसिड में पानी क्यों नहीं मिला सकते हैं, जो हम पानी में एसिड मिला रहा है कि नहीं? तो इसलिए क्योंकि एसिड जब पानी के साथ कांटेक्ट में आता है तो वहां पर हीट जनरेट होता है, और यदि आप एसिड में पानी मिलाते हैं तो उस समय में वो स्प्लैश आउट हो सकता है, बिकॉज वो बाहर की तरफ निकल सकता है कंटेनर से या बीकर से, इसलिए क्योंकि उस वक्त जो हीट उसमें प्रोड्यूस होगा उस हीट को कोई एब्जॉर्ब नहीं कर पा रहा है। लेकिन हम लोग को पता है वाटर इज द गुड एब्जॉर्बर ऑफ हीट। वाटर क्या करता है, पानी को बहुत अच्छी तरह से, मतलब हीट को पानी एब्जॉर्ब कर लेता है। इसीलिए हम लोग जब वाटर में एसिड को ड्रॉप बाय ड्रॉप मिलाते हैं तो उस वक्त जैसे जैसे धीरे धीरे वो हीट प्रोड्यूस होता है उसमें, उस हीट को वाटर एब्जॉर्ब करता जाता है, तो वो हमारे लिए खतरनाक नहीं होता है, वो हमें डैमेज नहीं कर सकता है। लेकिन यदि हम एसिड में पानी मिलाते हैं तो वहां पर ड्रॉप बाय ड्रॉप पानी जा रहा है, जहां पे पानी की मात्रा कम है और वहां हीट प्रोड्यूस जो हो रहा है वो ज्यादा मात्रा में हो रहा है, तो वो उस छोटे से अमाउंट ऑफ वाटर जो है उससे वो एब्जॉर्ब नहीं किया जा सकता है, तो उस वक्त में वो बाहर की तरफ निकल जाता है और वो आपके स्किन पे पड़ सकता है और उसको डैमेज कर सकता है। इसीलिए हम लोगों को हमेशा पानी में एसिड को मिलाना है, वो भी धीरे धीरे ड्रॉप बाय ड्रॉप, जिससे कि उस वक्त जो हीट प्रोड्यूस हो वहां वो हीट किसके द्वारा एब्जॉर्ब कर लिया जाए, तो जो वाटर है। ओके, सो यू अंडरस्टैंड व्हाट the way of dilution of concentrated acid. Okay, now we will study the properties of acid. Now we will study what is the properties of acid. So the first acid property is what? It has sour taste. Khatta. Second, it turns blue litmus to red. Third is what? It has corrosive nature. Fourth, it conduct electricity in solution form. Fifth, when acid react with metal, then it gives you salt plus hydrogen gas. Okay, for example, H2SO4 when react with zinc, then it gives you ZnSO4, zinc sulfate plus hydrogen. Okay. Fifth, acid react with metal oxide to form salt and water. For example, H2SO4 when react with ZnO, मतलब मेटल ऑक्साइड के साथ रिएक्ट किया, ये क्या दे देगा आपको? ZnSO4 plus H2O. And when acid react with base,
then it gives you salt and water. For example, HCl, NaOH, hydrochloric acid and sodium hydroxide gives you NaCl, sodium chloride plus water. तो आप ये प्रॉपर्टीज देख रहे हैं. फर्स्ट क्या, इट हैज सावर टेस्ट. सेकेंड, इट टर्न्स ब्लू लिटमस टू रेड. थर्ड इज इट हैज कोरोसिव नेचर, यानी जलाने की प्रक्रिया. कभी भी एसिड आप पकड़ किसी कपड़े पे गिरा देते हो तो कपड़ा जल जाता है, पेपर जल जाता है. ओके, एंड इट कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी इन सॉलिड, मतलब अगर उसमें पानी मिक्स्ड है तब. ओके, इसको हम एक्वस स्टेट भी बोल सकते हैं. ओके, एसिड जब भी मेटल के साथ रिएक्ट करता है तो साल्ट और हाइड्रोजन गैस आपको देगा. तो इसका एक एग्जांपल हमने आपको बताया कि सल्फ्यूरिक एसिड है, उसमें आप जिंक मिला है तो ZnSO4 यानी एंड हाइड्रोजन गैस उसमें इवॉल्व हो रहा है. थर्ड इज मेटल ऑक्साइड के साथ यदि आप एसिड को रिएक्ट कराते हैं तो ये आपको साल्ट और वाटर देगा. इसका भी एग्जाम्पल हमने आपको बताया. और एसिड को यदि आप बेस के साथ रिएक्ट कराते हैं तो साल्ट और वाटर देगा. और इस रिएक्शन को हम लोग बोलते हैं क्या, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन, जो कि आप क्लास 7 से पढ़ते आ रहे हैं. तो न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन में हम लोग पहले भी पढ़ चुके हैं, व्हेन एसिड रिएक्ट विथ बेस देन इट गिव्स यू साल्ट एंड वाटर. ओके, नाउ वन प्रॉपर्टी इज लेफ्ट दैट वी विल डिस्कस नाउ. नाउ वी हैव टू नो व्हाट हैपेंस व्हेन एसिड रिएक्ट विथ मेटल कार्बोनेट और मेटल हाइड्रोजन कार्बोनेट. सो व्हेन एसिड रिएक्ट विथ मेटल कार्बोनेट देन इट गिव्स यू साल्ट प्लस कार्बन डाइऑक्साइड प्लस वाटर. एंड व्हेन एसिड रिएक्ट विथ मेटल हाइड्रोजन कार्बोनेट देन इट गिव्स यू साल्ट प्लस कार्बन डाइऑक्साइड. एग्जाम्पल के तौर पे आप देख सकते हैं Na2CO3 दैट इज मेटल कार्बोनेट व्हेन रिएक्ट विथ HCl then it gives you NaCl plus CO2 plus H2O. Now you have to balance it first of all. Okay, and the other example is NaHCO3 that is metal hydrogen carbonate when react with acid then it gives you NaCl plus CO2 plus H2O. ओके, इसी तरह से आप अगर इस सारे प्रॉपर्टीज को याद रखते हैं तो आप लोगों को प्रॉब्लम नहीं होगी. नाउ यू हैव टू लर्न मोर एग्जाम्पल्स फ्रॉम योर बुक on each and every property. Okay, now we will study the next topic. Okay student, now we have to know what do all acids have in common. Sare acids mein kya common hota hai ye hum logon ko janna hai. To iska answer dekhiye ki jaise ki aapke paas HCl hai, theek, aur jab aap isko तोड़िएगा तो आपको क्या मिलेगा, H प्लस और Cl माइनस. इसी तरह से आपके पास H2SO4 एक एसिड है, अगर आप इसको तोड़ते हैं तो क्या मिलेगा, H प्लस और SO4 का ओके 2 माइनस. ठीक, तो ये चीज आप यहाँ पे देख रहे हैं, इसमें आपको 2 लगाना होगा. ओके, तो इसी तरह से और भी एसिड देखते हैं, CH3COOH, इसमें भी तोड़ोगे तो क्या मिलेगा, CH3COO माइनस
और तो सारे एसिड्स में आपको क्या मिल रहा है कि H प्लस आयन कॉमन है, क्या कॉमन है, H प्लस आयन कॉमन है। तो हम लोग बोल सकते हैं ऑल एसिड्स कंटेन H प्लस आयन, ओके, क्या कंटेन करके रखा है वो, H प्लस आयन सारे एसिड्स में कॉमन है, ओके। नाउ अब हम लोगों को ये जानना है क्या कि जितने भी कंपाउंड्स हैं, जितने भी कंपाउंड्स हैं जिनमें हाइड्रोजन है, क्या वो एसिड है, अब इस बात को जानते हैं। तो आप लोग जैसे कि जानते हैं कि C6H12O6 है ना, इसमें भी हाइड्रोजन है ना, और HCl में भी हाइड्रोजन है, क्या दोनों एसिड है, क्वेश्चन उठता है कि क्या ये भी एसिड है और ये भी एसिड है। तो इसको टेस्ट करने के लिए आपको एक एक्सपेरिमेंट करना होगा, आप दो बीकर लीजिए और एक में HCl को मिला लीजिए वाटर के साथ और एक में C6H12O6 को वाटर के साथ मिला दीजिए, ओके। अब इसमें इलेक्ट्रिसिटी का बनाइए, ओके। और आप इसमें देखिएगा कि जब ये पूरा सेटअप रेडी होगा तो आपका इस केस में बल्ब नहीं जलेगा, लेकिन इस केस में बल्ब जलेगा, मतलब कि इसमें H प्लस आयन नहीं है और इसमें H प्लस आयन है। तो जिसमें H प्लस आयन रहेगा वो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करेगा, क्योंकि आपको पता है कि वही सब्सटेंस इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट कर सकता है जिसके पास फ्री आयंस या फिर फ्री इलेक्ट्रॉन्स हो, ओके। तो अब आपको ये बात समझ में आ गया होगा कि व्हाट डू ऑल एसिड्स हैव इन कॉमन, तो ऑल एसिड्स कंटेन H प्लस आयन, सारे एसिड्स में क्या कॉमन है, तो H प्लस आयन कॉमन है, क्या कॉमन है, H प्लस आयन कॉमन है। दूसरा क्वेश्चन हमने पूछा कि ऑल हाइड्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड्स आर एसिड और नॉट, तो आंसर है नो, क्यों, क्योंकि आपको हमने दो एग्जांपल लेके बताया जिसमें कि यहां पे एक्सपेरिमेंट हमने सेटअप किया तो इलेक्ट्रिसिटी जो कंडक्ट कर लेगा यानी उसके पास H प्लस आयन है तो वो कंपाउंड एसिड होगा, और जिस हाइड्रोजन है बट वो H प्लस आयन नहीं देता है तो वो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं करेगा। और इससे हम लोग को पता चलता है क्या कि जितने भी कंपाउंड्स हाइड्रोजन कंटेन करते हैं वो सब जरूरी नहीं है कि वो क्या हो, एसिड हो, ओके। सो ऑल हाइड्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड्स नॉट नीड टू बी एसिड, वो जरूरी नहीं है कि वो एसिड होगा ही, ओके। लेकिन जितने भी एसिड होंगे, ऑल एसिड्स कंटेन हाइड्रोजन, सारे एसिड हाइड्रोजन कंटेन करते हैं लेकिन सारे हाइड्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड्स एसिड नहीं हो सकता है, ओके। नाउ वी हैव टू नो द आंसर ऑफ सेकंड क्वेश्चन। नाउ वी हैव टू नो व्हाई एसिड्स डू नॉट शो एसिडिक बिहेवियर इन एब्सेंस ऑफ वाटर, जब पानी नहीं होता है तो एसिड अपना एसिडिक बिहेवियर क्यों नहीं दिखा पाता है, ओके। तो सबसे पहले ये जानते हैं कि जैसे कि HCl पे हमने आपको क्या बताया था कि ये H प्लस आयन देता है और Cl माइनस देता है, तो इस केस में क्या है कि ये इलेक्ट्रिस मतलब अपना एसिडिक बिहेवियर शो नहीं कर पाता है, लेकिन जब आप इस HCl को पानी के साथ मिला देते हैं तो ये आपको क्या देता है, H3O+ एंड Cl- ये हाइड्रोनियम आयंस देता है,
ओके हाइड्रोनियम आयन, और हाइड्रोनियम आयन की वजह से एसिडिक बिहेवियर शो हो पाता है। ये बनता कैसे वो जानते थोड़ा सा। तो आप यहाँ पे H2O के केस में देख रहे हैं कि ये H2O और इसका जो ये H प्लस है, ठीक है, दोनों मिल के बनाता है H3O प्लस। ये यहाँ पे जो H2O होगा वो अगर आप देखते हैं तो क्या बनाता है H, ये जो ऐड हो जाता है इसके साथ उसकी वजह से यहाँ पे बनता है। ये चीज आपने देखा, ठीक है, हाइड्रोनियम आयन्स की वजह से ही ये अपना एसिडिक बिहेवियर शो कर पाता है। आप इस एक सिंपल से एक्सपेरिमेंट करके इसको पता कर सकते हैं कि एसिड को आपको करना क्या है कि एक जो कॉनिकल फ्लास्क आता है उसमें ले लेना है, उसको रबर कॉक से बंद करके एक ट्यूब बाहर लाना, फिर उसको हीट करना, उसका जो वेपर आएगा उस पे, तो एक ड्राई लिटमस पेपर लेके रखना है, ब्लू लिटमस पेपर, देखोगे तो उस पे जब वेपर पड़ रहा है तो वो रेड में चेंज नहीं हो रहा है, लेकिन उसी में लिटमस पेपर को पानी में भिंगा के तब उसके सामने लाएंगे तो वो ब्लू से रेड हो जाएगा। तो ये बताता है कि ये एसिडिक बिहेवियर तभी शो कर सकता है कोई भी एसिड जब उसमें पानी की मात्रा हो, और उसका कारण क्या है, तो वो वाटर के प्रेजेंस की वजह से वहां हाइड्रोनियम आयन्स बनता है जिसकी वजह से वो प्रॉपर्टी शो कर पाता है। ओके, नाउ वी हैव टू नो द लास्ट क्वेश्चन, व्हाट इज स्ट्रॉन्ग एसिड एंड वीक एसिड। ओके, स्ट्रॉन्ग एसिड हम किसे कहते हैं, तो ऐसा एसिड जो कि आपको आयनाइज होके ज्यादा अमाउंट में, लार्ज अमाउंट में एच प्लस आयन दे, उसको हम लोग स्ट्रॉन्ग एसिड कहते हैं। द एसिड विच गिव्स यू लार्ज एच प्लस आयन इन लार्ज अमाउंट, दैट इज नोन एज स्ट्रॉन्ग एसिड। और ये भी हम कह सकते हैं कि द एसिड विच गेट्स कंप्लीटली आयोनाइज इज नोन एज स्ट्रॉन्ग एसिड। ओके, तो हम लोग बोल सकते हैं द एसिड विच प्रोड्यूसेस H plus ion in large amount is called strong acid. Okay, example में आप बता सकते क्या है HCl, okay, H2SO4, okay, and the weak acid. The acid which produces H plus I in a small amount is called weak acid. और हम ये भी कह सकते हैं partially ionized, ये partially ionized होता है, ये completely ionized नहीं हो पाता है, इसलिए भी weak acid होता है। example के तौर पर अगर हम जानते हैं तो CH3COO